गांव में एक बहुत ही अमीर बंदा आता है और पूरे गांव वालों को बहुत ही खतरनाक गेम देता है जिसमें उनको इस बाल को इस घूमते हुए हाथ से बचाकर इस सुराख में पहुंचाना होता है। जो भी ऐसा कर लेगा उसे एक सुपर कार दी जाएगी और फिर सुपर कार का सुनते ही गांव के सब लोग उस गेम को खेलने लगे और सबसे पहले ये बंदा आता है लेकिन ये हार जाता है। इसके बाद ये दूसरा बंदा आता है लेकिन ये भी हार जाता है। इसके बाद ये तीसरा बंदा आता है और कहता है कि मेरे घर वालों को गाड़ी की बहुत जरूरत है इसलिए ये गाय मुझे हर हाल में जीतना हो। दोस्तों ये बंदा सच में गेम जीतेगा लेकिन उससे पहले क्या आप अपने पापा से प्यार करते हो जो सारा दिन मेहनत करके आपके लिए 2 वक्त की रोटी कमाता है? इस बाप के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है और ये